उससे पहले आपको घर को साफ सुथरा करके रखना है। आप सोचेगा मुर्गी तो है, मुर्गी का ला के ऐसे रख दो, क्या फर्क पड़ता है, लेकिन ऐसे नहीं है। ये होने से क्या अगर रोग बढ़ेगा, रोग तो लाइफ है ना, तो जिंदा मुर्गी के लिए रोग जीवाणु भूताणु सब रहेगा अंदर हमारे, तो इसीलिए आपको साफ सुथरा करना पड़ेगा। अच्छा से क्लीनिंग करना है, डिसइंफेक्टेंट देना है, जैसे अभी प्रेशर मशीन में पानी मार के मैला निकालना है, ये सारे काम आपको करना है। लीटर उसका जो पुराना लीटर जो टट्टी किया उसको निकालना है ना, क्लीन करना है, झाड़ू मार के क्लीनिंग करना है, पानी में धोना है, किधर फटेला क्रैक किधर कुछ है उसको रिपेयर करना है। तो गांव में छोटे छोटे देखो मच्छर जैसा आता है वो मुर्गे के ऊपर, वो तो आता है, वो आएगा इसीलिए घर पे आता है, देखभाल नहीं करेगा। सब जन के घर में आता है मगर मेरे घर में नहीं आया। मैं 2 बार ना नहीं वो ही बोलना, साफ सुथरा करती हूँ, डिसइंफेक्टेंट में क्लीन करना है घर को पूरा अच्छा से। आप जैसे घर शिफ्टिंग करते साफ सुथरा करके जाके रहते, ऐसे भी मुर्गी रखने के टाइम पे ऐसे ही करना है, आपको घर साफ सुथरा करके रखना है ना। ये क्लीनिंग कैसे साफ सुथरा कैसे करेगा, दवाई है ना, ऐसे स्प्रेयर मशीन ऐसे मिलता है, मशीन मार के हम लोग स्प्रे करके डिसइंफेक्टेंट स्प्रे करके घर पे रेडी करके ये करते हैं ना, जैसे ऐसे करते हैं। ये सब स्प्रेयर मशीन है, ये बर्नर है जलाने के लिए, ये सब खरीद करके ला के आपको उसको रखना है। जब ये सब मेडिसिन है, स्प्रे करने का डिसइंफेक्टेंट करने का मेडिसिन, ये सब मेडिसिन जैसे हम लोग हाथ धोने के लिए सैनिटाइजर अभी यूज़ करते हैं, जैसे ये सब का सब कंसनट्रेट में मिलता है विक्रम क्लीनर गिरासिड बहुत सारे डिस्पेक्ट आप डेटल साबुन सब जो मिल रहा है आप सारे घर साफ करते हैं। इसमें फिनाइल आप और बेकिंग सोडा है, बेकिंग पाउडर हाँ, कास्टिक सोडा बेकिंग पाउडर तो ब्रेड बना के खाए, नहीं वो दूसरा वाला कास्टिक सोडा उसको है ना, वो कपड़ा देते हैं ना वो निरमा पाउडर, हाँ ये सब निरमा पाउडर भी यूज़ कर सकते, सब यूज़ कर जो भी हो सकते। साफ करना है घर परिष्कार करना है ना। डेटोल भी डाल सकते हैं ना, लीटर में भी साफ कर सकते हैं, ऐसे लीटर उठाते हैं मशीन में, ऐसे ट्रैक्टर लगा के पूरा उठा के ले जाएंगे, जैसे बड़ा बड़ा इसका जो पानी का बर्तन ऑटोमेटिक जो ये उसको सब साफ सुथरा करना है। हर बैच में मैला रहता है ना, तो वो सबका हर बैच में आपको क्लीनिंग करना है। जैसे उठा दिया ऊपर और उसको साफ किया, साफ करने के टाइम पे ऐसे बनाना है, मुर्गी रखनी है, पिल्लू रखनी है, ये पिल्लू रखने के लिए आपको ऐसे बनाना है ना। तो मिनिमम 1/2 स्क्वायर फीट में ये घेरी बनाना है, ब्रीडिंग घर है ना। सपोज इधर से इधर तक, यहाँ से यहाँ तक 2.5 स्क्वायर फीट 2.5 फीट है ना, इधर से ये 2.5 फीट क्या 3 फीट बाई 3 फीट 4 फीट बाई 4 फीट, जितना बड़ा करेगा इतना मुर्गी अधिक ज़्यादा रहेगा, समझ में। बॉक्स में भी कर सकते हैं ना, बॉक्स में भी कर सकते हैं ना, बॉक्स में करो, ऐसा गार्ड आता है उसको करो, नहीं तो बाम्बू में करो, जाली में करो, मुर्गी बाहर नहीं जाता है, ये घेरी के अंदर रहेगा। इसीलिए पानी का बर्तन, खाने के लिए ट्रे, पानी का भांडी, पानी वो का क्या वो ब्लैक जैसे है वो नहीं वो तीन है ना वो ये जाली ये वह ट्रे जो अंडे का ट्रे खाना खाएगा उसमें 1 दिन का पिल्लू, वो है हाँ तो वो रखा है उसके, तो ये भी फीडर ही है ना ये फीडर दिया है, उसमें कहाँ खाएगा वो, बड़ा होने से वो खाएगा, पहले ये इसमें देना है ट्रे में, उसमें भी तो जहाँ पे उसका मर्जी को खाएगा, खाने के लिए उसको रेस्ट्रिक्ट नहीं करना, समझ में। तो वो पूरा करके ये होता है पूरा
जैसे चीक गार्ड उसको बोलते हैं, इसको चीक गार्ड बोलते हैं। जीआई सीट में होता है, कार्डबोर्ड सीट में होता है, जाली में भी होता है। ये 2 से 2.5 फीट होगा, चलने में वो रख सकते हैं, है ना। 2 फीट 2.5 फीट में ये बॉर्डर की ये से रहेगा। ये जो नीचे जो है वो लिटर मटेरियल कौन सा, लिटर मटेरियल कौन सा है, धान का छिलका जो भूसा, उस आपका चारा। लकड़ा का भूसा, चारा भी डाल सकते हैं। चारा इसमें नहीं रहता है। ये चारा रहने से मुर्गी अंदर घुस जाएगी। नहीं, थोड़ा ये सा ही। सबसे अच्छा है लकड़ा का भूसा, हम्म, नहीं तो चावल का दूसरा कुंडा। चावल का कोंडा हाँ, जो बारीक बारीक चावल निकल जाने के बाद तो वाइट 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 आता है। हाँ, वो वाला डालेगा। वो रेती पानी- नहीं रह सकते ना? रेती नहीं रहेगी। रेती में पानी ऑब्जर्व नहीं होगा। वो टटी करेगा ना, पेशाब करेगा, वो ऑब्जर्व करना ऑब्जर्व चाहिए, होऊन जाईल. नहीं तो रोग हो जाएगा। ते कोंड्यात करतात. हाँ, कुंडा में ये होएगा, है ना। ये फिर लीटर 2-3 इंच लीटर डालना है, 2 to 3 इंचेस, है ना। 2 3 इंच डालने के बाद उसके ऊपर पेपर थोड़ा डालना है, ये पेपर, बीज पेपर, कोंडा डालने के बाद कुंडा डालने के पेपर डालने. पेपर डालने हाँ, पेपर डालने के बाद ऐसे फिडर ड्रिंकर आप रखेगा बराबर जैसे रखा है ना। ऐसे रखने के बाद आप लाइट देना। लाइट क्यों देना है ना, मुर्गी को पिल्लू को गरम चाहिए ना, नहीं गरम कितना चाहिए, 99 बेसिन में था, इधर कितना गरम, 95 डिग्री पर, 95 ये होता है ब्रूडिंग टेम्परेचर। मतलब माँ के अंदर जो पिल्ला बैठता है वो जो टेम्परेचर वह ब्रूडिंग टेम्परेचर 95 डिग्री फ़ारेनहाइट। 95 डिग्री फ़ारेनहाइट मतलब एक पिल्लू को 1 वाट बल्ब चाहिए या 2 वाट बल्ब चाहिए, 1 to 2, समझ में। मतलब 100 पिल्ला रखा है, कितना बल्ब डालना है, 100 डालना है। ज़्यादा ठंडी हो रहा है 200 डालना। कसं लागतं ते आपल्याला बल्ब? तो बल्ब दिलं तर 100 वॅटचा वगैरे. तसं लावा. हां, तर तुमच्याकडे 100 किलो आहेत ना, तर 100 वॅटचा लावा. तुम्हाला वाटतं थंड जास्त आहे तर मग 2 बल्ब लावा. हाँ, तो 500 रखेगा तो 500 100 डालो। 500चं बल्ब लावा. म्हणजे नंतर मग 500 लावायचं असं. हाँ, एक 500 नहीं, 500 500 500 4 जगह में 5 जगह में डालो, असं, 100 डालो, असं. है ना। तो वो होता है, तो इसी हिसाब से कितना ब्रूडर टेम्परेचर बोले तो 95.55 डिग्री फ़ारेनहाइट बा 1 वाट पर चीज है, 1 to 2 वाट। ठंडी के टाइम पे ज़्यादा ले सकते हैं, गर्मी के टाइम पे थोड़ा कम भी हो सकता चिल्ला को मुर्गी को है। मुर्गी और क्या रहेगा, ये तो पिल्ला का है। मुर्गी वो तो माँ के पास जो करता है, नहीं नहीं, वो क्या बोल रहे हैं कि ये पिल्लू का इतना टेम्परेचर दिखा है. हाँ। अगर बड़ा रहेगा तो कितना टेम्परेचर बड़ा का टेम्परेचर क्या चाहिए, वो अपना एडजस्ट कर लेगा. वो तो अपना पंख हो गया, पंख ये मुर्गी पंख आ जाने से गया और वो नहीं, मुर्गी बड़ा को नहीं चाहिए, है ना। ये लाइट फिर कितना है ना, 24 घंटा लाइट आपको देना पड़ेगा। कितने दिन तक ये कम से कम 1 महीना तक तो लगेगा, लेकिन मुर्गी ये गाड़ फाड़ सब रहेगा 15 दिन में खत्म हो जाएगा, है ना। लेकिन 1 महीना तक लाइट तो देना पड़ेगा। और उसको डालने के बाद रेगुलर आप उसको ऊपर नीचे करना है ना। पेपर डालने के बाद हीटर रख देने का, बल्ब लगाया 95 डिग्री टेम्परेचर में, बल्ब लगाने के बाद आप पिल्लू लेगा छोड़ना है। पिल्लू जितना है बंद करके लेके छोड़ना है, वो खाना खाएगा, पानी पिएगा, सब करेगा, उधर ही रहेगा। आप उसको देखो, पेपर फाड़ेगा नहीं. पेपर क्या पड़ेगा, वो पेपर के ऊपर तो वो चलेगा, वो पेपर पड़ेगा नहीं। वो पेपर को 4 लेयर पेपर डालेगा ना, तो रोज एक लेयर पेपर उसको उठा देगा।
रोज। मैं पहला दिन एक पेपर लेयर डालो, फिर दूसरा दिन एक लेयर डालो, फिर तीसरा दिन एक डालो, फिर चौथा दिन एक डालो। ऐसे कर सकता है, नहीं तो एट ए टाइम 4 लेयर डाल दो, एक एक लेयर उठा के फेंको, क्योंकि गंदगी करेगा ना, है ना, गंदगी करेगा और दाना पानी दे के बराबर रखने से वो टेम्परेचर वो रहेगा। ये होता है प्रोटीन, इसको बोलते हैं प्रोटीन। ये इम्पोर्टेंट वाइटल है। ये आप नहीं करेगा, पिल्लू का टाइम पे मोर्टेलिटी ज़्यादा हो जाएगा, तो फिर आपको लॉस गिरेगा, समझ में आया? तो इसलिए ये पीरियड वेरी इंपॉर्टेंट। ऐसे बल्ब लिखा है, वाटर पर चीक, इंफ्रारेड बल्ब भी लगा सकते हैं। इलेक्ट्रिक कॉयल ब्रूडर, आजकल इलेक्ट्रिक ब्रूडर भी आता है, गैस ब्रूडर आता है, कोलसा आता है, केरोसिन स्टोव, पेट्रोमैक्स, लैंटिन, बुखारी, कुछ भी कर सकते हैं। ब्रूडिंग मतलब हैं? कौन सा? ये कोल्ड स्टोरेज तो क्या है? गैस ब्रूडिंग, ये प्रोसेस को ब्रूडिंग बोलते हैं। ब्रूडिंग में इसमें आप ब्रूडिंग कर सकते हैं। ये बल्ब दे सकते हैं, इंफ्रारेड बल्ब दे सकते हैं, इलेक्ट्रिक कॉयल भी हीटर आता है उसको दे सकते हैं। उसको गर्मी देने के लिए। हाँ, वो गैस ब्रूडर आजकल इलेक्ट्रिक नहीं है आपका, गैस में आप कर सकते हैं, इलेक्ट्रिक नहीं है आपको, फिर कैसे ब्रूडिंग करें? चूल्हा के बाद चूल्हा गैस ब्रूडर आएगा, आता है गैस स्टोव भी ब्रूडर। जलाने का, नहीं तो स्टोव लगाने का, नहीं तो आप बुखारी लगाने का, लैंटेन। लैंटर्न लगाने का। गरम तो चाहिए उसको, है ना।